हाय फ्रेंड्स स्वागत कर नुआ ब्लॉग को आज जा रॉयल एनफिल्ड सर्विस करने और सेकेंड सर्विस हम बोधे हाँ सेकेंड सर्विस फास्ट सर्विस हो पाखापाखि 2 मास पड़ा रही है गाड़ी कंडीशन केमी कौन हो गाड़ी तो से रनिंग होनी जो भाई गाड़ी से भाई बाहर रोच आउट ऑफ माने स्टेट रोचे कहले भाई सर्विस कर दियो तो आज जाकर फाइनाल तार सेकेंड सर्विस करदेवा ब्रह्मपुर राइड करवा से गलापर केमी कौन सर्विस रोचे के समय कौन लगुच सडन तो हेनी घंटे 2 घंटा मतलब लगे पाखापाखि 4-5 घंटा हम कोपटे जो पटे सर्टकट पड़ो आमर हाँ एपट रूट आड़ पड़े हाँ से पूरा पाख आमको जोटा पाखापाखि पड़ो से रूट पड़ेगा आ दूर रूट ना भाई तेल भी खर्चा अधिक आप जानते रॉयल एनफिल्ड हंटर माइलेज के 20 किलोमीटर रनिंग हो 1 लिटर पेट्रोल खाई दूसरे हंटर एमती किसी रही माइलेज बहुत ही खराब माइलेज 20-25 देखो ना तो सर्विस है प्रॉपर सर्विस है 30 किलोमीटर देखो ना न्यू आने आपको फास्ट सर्विस सेकेंड सर्विस आपको फास्ट 20 किलोमीटर देखेब लिटर पिछा तो एमती किसी रही हंटर आने किसी ना तार सर्विस मेंटेनेंस पेट्रोल बाबद भाई जो प्रकार आंटा खर्च हो फाइनाल आसी पहुँचा रॉयल एनफिल्ड सर्विस सेंटर एपटे देखिए जो ब्रिज देखा गोपालपुर जावाई ब्रिजटा तो तलू ही रास्ता गोटे अच्छी एमती गोटे मैंने कच्चा रास्ता अच्छी कच्चा रास्ता मध्यम आसिले भितर सर्विस होची गाड़ी रॉयल एनफिल्ड आप देखिए कौन कौन हंटर तो प्रायतः अच्छी आ प्लास्टिक कम थी एपटे आमर अभी चेकिंग चलती वेरिफिकेशन चलती गाड़ी क्या नारे अच्छी कौन अच्छी आ किसी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर मैंने प्रॉब्लम कहते कौन कौन प्रॉब्लम अच्छी चेन लुब्रिकेंट हम इंजिन ऑयल चेंज हम आ क्लच किसी प्रॉब्लम अच्छी तार मरामती करवा किसी हल्का हल्का छोट मोट प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करवा ये रोचे सर्विस सेंटर भीतर देखिए रॉयल एनफिल्ड तो हंटर प्रायतः अच्छी हंटर गाड़ी देखा एपटे क्लासिक 2-3 अच्छी भितर गले जना पड़े संपूर्ण भाव में एपटे लिखा अच्छी फास्ट एंट्री करा ना एपट मध्यम सब कर ना अच्छी कौन अच्छी सब किसी डिटेल्स जना पड़ी तो भितर गलापर आम कौन कौन सर्विस होची देखा डिटेल्स आते कौन खर्च टोटाल बाबद को आसी भी जना पड़ो परवर्ती समय तो ना आम गाड़ी बाहर सर्विस आउ डिटेल्स सब फिलअप कराला चेन लुब्रिकेंट हम इंजिन ऑयल चेंज हम आम ब्रेक शूटा क्लच वायरटा किसी चेंजेस हम किसी छोट मोट किसी काम अच्छी पाखे भाई 450 से 500 किसी कह देखिए परवर्त समय केते कौन बिल आम रॉयल एनफिल्ड खोला जाइए देखो सेंसर वायर सब काटी मूसा पशिक आ फुल किसी नहीं जाता सीट तक नहीं मारी एतिक फुलर पाखुड़ा किसी बाहर आ किसी प्रोब्लेम अच्छी सर्ट आउट करवा आर खर्च टी अधिक आसो आमर बिल आसाला 430 पाखापाखि कितु मत लगे कहार 1000 क्रॉस कर सेंसर लाइट तो अधिक सेंसर लाइट काटा संपूर्ण पका हम आेन अच्छे अलग अलग काटला संपूर्ण जनाने के खर्च आस आसला बेले कम गाड़ी थी रिपेयरिंग भल कथा आम आस सडन लगे क्लच वायर टी प्रॉब्लम अच्छे क्लचटा धरला बेले टाण रोचे मैंने लगी रही है भी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करवा इंजिन ऑयल चेंज हम आउ चेन लुब्रिकेंट पड़ो ये देखला आड़ू यहाँ भी कट होगा यहाँ चेक कला सब सेंसर जना पड़ो कौटा ठीक प्रॉपर्ली काम कर कौन ना काटी देपर जना पड़ोनी काटा भाई बर्तमान फोटो क्लिक कर गाड़ी ओनर को पठाଯିବ ये प्रोब्लेम अच्छे कौन सॉर्ट आउट करवा कि ना रिपेयर करवा नहीं पचारा जाऊँगी ओनर को किए कहती सीन छाड़ी दियो हेले भाई कौन कौन प्रॉब्लम आसी गोटे काम पे 3-4टा प्रॉब्लम आ देखला गाड़ी भाई ये गाड़ी जे बहुत मन खराब है माने कौन करो किछि गाड़ी सब न खाली मुसाटा काटी देइले बहुत मन खराब आ सेटा पार्ट मिलिबो कि नै सेटा संदेह जनक मिलिबो तो कंफर्म हां मिलिबो कोन केते टका कोन खर्च आसे सेटा खाली जानिया पड़े मालिक गाड़ी धरे देछि से ता बाटे खसी जाई जा होची मो गाड़ी तू चलुची तू भरे तो ये किसी कपड़ा लगी जाइला गोटे जन लेडीज बसला ब्रेक सुरे लगी जाइला कपड़ा एटा से दीदी की नेकी जाइथिल तो हां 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 से भाई दीदी नहीं जाउते ताको साड़ीटा बोते लागी पूरा जौ हे जो एम पूरा जळी जाई कपड़ा केतो लगी जाइला साड़ीटा लागी जाई पछोटे ताई बसते दी फुल टेकी बसिया ता पूरा जोली हे जबे एमि हबले जोली खोला दोछ ना पछोटा खोला दोछ आ इथि लागी चिकी बिग देछि आड़ा जब शॉर्ट आउट न कर परवर्ती समय ब्रेक भी ठीक रे लागता कि नाही एसी रे सिना ठंडा हवा खाए पड़ी से आड़े भितरी गरम हो गेला पूरा किसी ना गाड़ी नुआ गाड़ी दिखाई मूसा टी काटी देते मन खराब है कौन कहे कहीं मूसा काटे से कहते तथा भाई कोशिश कर ना सेमती किसी हो पारे भाई जहाँ 2-4 घंटा सर किसी उपाय ना जहाँ को पड़े चेरी पड़ी आराम से बस खाइब रेस्ट कर खाली भात तो धरिक आसपार स्नाक कर आराम से बस कि सौभाग्य कथा जे आम आस आस आम सर्विस पहला गाड़ी आराम से सर्विस कर शीघ्र शीघ्र पड़ेगा ना लेट होता है जब आम रविवार संडे आसते आज सटरडे राहत मिलला टे रिलैक्स मिलला तो खाली जाते खाली अधिक मात्रा लोक आस तो सर्विस छुट्टी हाँ रॉयल एनफिल्ड क्लासिक जगह सब जार मोटा दरमा है से मेंटेनेंस करेंगे साधारण लोक मैंने भाई मेंटेनेंस करेंगे रॉयल एनफिल्ड
ରବିବାର ସଣ୍ଡେରେ ଛୁଟି ହେବ ଅଧିକ ଲୋକ ସର୍ଭିସ୍ ପାଇଁ ଆଇବେ ଆମେ ସଟରଡେରେ ଆସିଲୁ ସେଥିପାଇଁ ଟିକେ ଫାଙ୍କା ରହିଲା ଶୀଘ୍ର ଶୀଘ୍ର ସର୍ଭିସ୍ ହେଇଗଲା ହେଇନି ହବ ସେଇଟା ବହୁତ ସେନ୍ସର ତ ଏବେ ମାଡ଼ ଖାଇଯାଇଛି ହେଇଯାଆନ୍ତା କିନ୍ତୁ ମୂଷା ଆମେ ବହୁତ ହଇରାଣ ମୂଷା ଆହୁରି କ'ଣ କ'ଣ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ପଡ଼ିଥିବ କ'ଣ ନାହିଁ ଯାହା ଜଣା ପଡ଼େ ପରେ ଜିନିଷ ଏଡ଼ିକିରି ଝଟକା ଦେଲା ବହୁତ ବଡ଼ ଗାଡ଼ି ଦଶହରା ପୂଜା କରୁଛି ସେ ମୂଷାକୁ ଆଉ ପ୍ରସାଦ ଦେଇନି ସେ ତା ଭାବେ ସେ ନେଇ ପଳେଇଛି ସେକେଣ୍ଡ ସର୍ଭିସ୍ର ଫର୍ମ ଫିଲ୍ଅପ୍ ହୋଇଛି ଆଉ 431 ଟଙ୍କା ସର୍ଭିସ୍ ଆସିବ ବୋଲି କହିଲେ ତା ଭିତରେ ଇନକ୍ଲୁଡ଼ ଆହୁରି କ'ଣ କ'ଣ ହେଇଗଲାଣି ଭାଇ ମୂଷା କାଟିଦେଲାଣି ସେନ୍ସର ଆଡ଼ୁ ଗୋଟେ ପଡ଼ିବ ଏମିତି କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଦେଖିଲାଣି ବହୁତ ହାଁ କୋଉଟା ହଁ ରଖିଦିଅ ତମେ କାଗଜ ରଖିଦିଅ କାଗଜ ଧରି କେତେ ଟଙ୍କା ଦେଇଛି 431 ଟଙ୍କା